वेलकम टू कालीमाता वॉशिंग सेंटर। आज आपके लिए एक रिव्यू वीडियो लाया हूँ। देखिए, ये है रिगो का एयर कंप्रेसर मशीन। ये कंप्रेसर मशीन से आप पेंट कर सकते हैं, गाड़ी का टायर में आप हवा भर सकते हैं। ये देखिए, ये मॉडल नंबर है RT550 रिगो एयर कंप्रेसर। और इसका स्पेसिफिकेशन आपको दिखाते हैं। देखिए, इसका स्पेसिफिकेशन क्या है। ये 1500 वाट का मशीन है और या 2 HP आप बोल सकते हैं। और इसका स्पीड है 2850 RPM और इसका मैक्सिमम डिलीवरी है 100 लीटर पर मिनट। मैक्सिमम प्रेशर ये दे सकता है 8 बार तक। और ये जो बॉक्स मशीन का जो वेट है 27 kg मशीन का वेट है और टोटल बॉक्स का वेट आपका दिया हुआ है 29 kg। খুলে দেখানো হচ্ছে কি কি আছে এর মধ্যে। अब ये बॉक्स को अनबॉक्स करके दिखाऊंगा कि ये बॉक्स में क्या क्या दिया है, क्या क्या एक्सेसरीज है। ठीक है, देखते रहिए बॉक्स में क्या क्या है। एक्चुअली मैं ऑर्डर किया था ये रियो का वॉशिंग कंप्रेसर मशीन एंड इसके साथ जो स्प्रे करने के लिए गन है, ये दोनों आइटम मैं ऑर्डर किया था। अब देखते हैं ये पैकेट में क्या क्या उसके साथ एक्सेसरीज दिया है, क्या क्या आइटम दिया है। देखते रहिए। इसका पैकिंग बहुत अच्छा तरीके से दिया हुआ है। ये देखिए, ऊपर में एक कार्डबोर्ड का कवर था। उसके बाद ये देखिए, ये पहले ये आया है जो व्हील है ना, 2 व्हील दिया हुआ है और इसके साथ मोबिल के लिए एक कैन दिया है। ये देखिए, कुछ मैनुअल दिया है और इसके साथ कुछ स्पेयर पार्ट्स दिया है शायद। ये देखिए, इसके साथ जो आइटम दिया है वो आपको सब असेंबल करके दिखाएंगे कौन सा आइटम कहाँ पर लगेगा। ठीक है, देखिए सब आइटम सब दिया हुआ है, इसको सब असेंबल करना पड़ेगा। देखते रहिए। ये देखिए, ये जो स्प्रे गन का जो कंटेनर है जिसमें पिन रहता है, ये वाला आइटम। ठीक है, अब ये मशीन के निकलते हैं। ये मशीन मैं ख़रीदा हूँ पारस इंजीनियरिंग करके कंपनी है राजस्थान में, जयपुर में। तो वहाँ से मैं कांटेक्ट करके मशीन को मंगाया हूँ, क्योंकि वहाँ पर ये रेट थोड़ा मेरा रिजनेबल लगा।
ये मशीन, टोटल ये मशीन और इसके साथ जो स्प्रे गन है वो मिला के 11,250 रुपये के आसपास लिया है और उसके साथ डिलीवरी चार्ज अलग से लगा है। तो मेरे गांव में ये ट्रांसपोर्ट का डिलीवरी नहीं है, तो इसको मेरे को दुर्गापुर से लाना पड़ा है। दुर्गापुर के ट्रांसपोर्ट का डिलीवरी ऑफिस है, वहाँ पर वो लोग डिलीवरी किया था और वहाँ से हम बाई कार हम मेरे गांव में वॉशिंग सेंटर में लाया। तो देखिए ये कंप्रेसर मशीन है। अब इसको बाकी जो इसका आइटम एक्सेसरीज है उसको फिटिंग करते हैं।
এখানে এটা ইলেকট্রিকের করে দিয়ে দিয়েছি বোর্ডে। এরপরে এটাকে দিচ্ছি অটো কাট সিস্টেমের কীরকম কী সুবিধা আছে। দুটো ভাল্ব আছে, দুটো পাইপ দিয়ে আছে। এটাকে এবারে চালু করে দেখাচ্ছি। অটো কাট সিস্টেম, এটাতে চালু করেছিলাম, অল্প হাওয়া আছে, এরপরে চালু করে দেখাচ্ছি। এতটা প্রেসারে অটোমেটিক বন্ধ হচ্ছে। 120 বার। automatic বন্ধ। এরপরে এর কীরকম কি প্রেসার আছে দেখাবো। তো জলে দিয়ে দেখাবো কীরকম কি প্রেসার আছে। অটোমেটিক বন্ধ হলো।